हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आरडी स्टडी 99 में। और इस वीडियो में हम वन दरोगा की जो परीक्षा होने वाली है उसके कुछ कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे। जो सिलेबस वहाँ पे हमें प्रोवाइड करवाया गया था और उसका जो यूनिट 2 है वो है मैटर, नेचर एंड बिहेवियर, यानी कि जो पदार्थ है, पदार्थ की जो प्रकृति हो गई और पदार्थ का जो व्यवहार हो गया, उसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। और एनसीईआरटी बेस्ड ये मैंने वीडियो बनाया हुआ है और इसमें हम सिर्फ कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो कि ये परीक्षा में आ सकते हैं। और यदि आपने हमारा ये चैनल इसको सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक भी करना, ताकि जो ये वीडियोस मैं आगे डालूँगा वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएं। तो शुरू करते हैं हम जो हमारे कॉन्सेप्ट्स हैं इसमें। देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं कि जो पदार्थ होता है, पदार्थ का मतलब क्या होता है। अब देखिए, कोई भी चीज़ है जो कि स्थान घेर रही है और जिसमें कि द्रव्यमान हो, वो पदार्थ कहलाता है। और जो पदार्थ है वो छोटे छोटे कणों से मिलके बना होता है, यानी कि कुछ छोटे छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं, पार्टिकल आपस में मिलजुल के पदार्थ का निर्माण करते हैं। और इसमें क्या होता है कि द्रव्यमान होता है। अब देखिए, जो द्रव्यमान है, द्रव्यमान क्या होता है कि बराबर रहता है। द्रव्यमान कहीं भी जाएं हम तो दो बराबर रहता है। जैसे हम चंद्रमा पे चले जाएं, अगर हम वेट को देखें तो वेट पृथ्वी पे अलग वेट होता है, और चंद्रमा पे जाएं, यदि हम किसी वस्तु को चंद्रमा पे ले जाएं तो चंद्रमा पे उसका जो वेट होता है वो अलग होता है और पृथ्वी पे उसका वेट अलग होता है। तो जो द्रव्यमान होता है वो बिल्कुल सेम होता है। जो द्रव्यमान होता है वो पृथ्वी पे भी सेम होगा, और यदि हम उस वस्तु को चंद्रमा पे ले जाएं तो वहाँ भी उसका द्रव्यमान सेम रहेगा, यानी कि जो द्रव्यमान होता है वो सेम होता है। तो इस प्रकार ऐसा कुछ भी जो स्थान घेरता है, वो जिसमें द्रव्यमान होता है वो पदार्थ कहलाता है। और जो पदार्थ होता है वो छोटे छोटे कणों से मिलके बना हुआ होता है। अब देखिए, अब यदि कोई पदार्थ है तो पदार्थ के कुछ गुणधर्म भी होंगे जिससे कि हमें पता चले कि ये पदार्थ है। तो पदार्थ के कणों के बीच हमेशा रिक्त स्थान होता है। देखिए, कोई भी पदार्थ है उसके बीच में हमें रिक्त स्थान मिलेगा। और जो पदार्थ के जो कण होते हैं, यानी कि जो पार्टिकल है उसकी, वो क्या निरंतर वहाँ पे गति करते रहते हैं, वो मोशन की अवस्था में रहते हैं, गति करते रहते हैं। और जो कण होते हैं वे एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं, तभी तो वो आपस में बॉन्ड बन के वो बंधे रहते हैं, जिससे वो कि वो पदार्थ बड़ा पदार्थ बनाते हैं। तो इस प्रकार की वो हमें जो पदार्थ होते हैं वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, उसमें आकर्षण बल भी काम करता है। तो ये थे पदार्थ के बारे में। अब हम देखते हैं कि जो पदार्थ का वर्गीकरण है, यानी कि द्रव्य का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर। अब देखिए, मैटर की कितनी अवस्थाएं हमारे पास होती है ये हम देखेंगे। पहली अवस्था हम देखते हैं इसकी, ठोस अवस्था, फिर आती है द्रव अवस्था, फिर आती है गैसीय अवस्था। वैसे जो पदार्थ है, पदार्थ की टोटल 5 अवस्थाएं मिलती है देखने को। तो वो अवस्थाएं हैं ठोस अवस्था, द्रव अवस्था और गैसीय अवस्था। इसके अतिरिक्त 2 अवस्थाएं पदार्थ की और होती है, प्लाज्मा और बोर आइंस्टीन कंडेंसेट। यानी कि मुख्य रूप से 3 यहाँ पे हमें जो पदार्थ की अवस्थाएं देखने को मिलती है। देखिए, पहली अवस्था आती है हमारी ठोस अवस्था। आप देखिए, ठोस ठोस अवस्था का मतलब क्या होता है कि सॉलिड हो गई वो चीज़ें, बिल्कुल ठोस होंगी वो। अगर हम देखें कि जो ठोस होता है, ठोस के जो आकार होता है वो बिल्कुल निश्चित, यहाँ पे हमें ठोस का आकार मिलता है। और ये स्वतंत्र रूप से गति नहीं कर सकते क्योंकि ये आपस में बंधे रहते हैं और केवल ये अपने ही अक्ष पर कंपन करते हैं। उदाहरण के लिए ले लीजिए कि एक मेज हो गया या कुर्सी हो गया या कोई भी सॉलिड चीज, दरवाजा हो गया, ये क्या है कि ये ठोस हैं। अब इनका एक निश्चित आकार होता है और ये स्वतंत्र रूप से गति नहीं करते हैं और ये अपने ही अक्ष पे क्या करते हैं कि कंपन करते हैं। उसके बाद जो हमारी दूसरी अवस्था आती है वो आती है हमारी द्रव अवस्था, यानी कि लिक्विड फॉर्म। अब देखिए, जैसे नाम से पता चल रहा है द्रव होगा, द्रव होगा मतलब कि वो पानी के रूप में होगा। और इसका जो आयतन होगा वो क्या होगा कि इसका जो आयतन होता है वो इसका निश्चित आकार होता है, लेकिन इसका जो आकार होता है वो निश्चित नहीं होता है। इसी कारण कि हम ये आकार होता है, मतलब कि हम जैसे जिस प्रकार के बर्तन में इसको डालेंगे ये उस प्रकार का रूप ले लेता है। हम बाल्टी में डालेंगे, बाल्टी का रूप ले लेगा, या जग में डालेंगे, किसी का भी ये रूप ले लेगा, लेकिन इसका आकार निश्चित नहीं होता है, इसका आकार निश्चित होता है। अब जो हमारी तीसरी अवस्था आती है वो आती है कि गैसीय अवस्था। पदार्थ की जो तीसरी अवस्था है वो है गैसीय अवस्था।
अब देखिए ना तो इसका आकार निश्चित होता है और ना ही इसका आयतन निश्चित होता है। और अब हम देखेंगे कि जो पदार्थ की अवस्थाएं होती है, अभी हमने देखा कि जो पदार्थ की तीन अवस्थाएं थी, ठोस, द्रव और गैस, क्या इसमें कुछ परिवर्तन हो सकता है? उसको हम इसमें देखेंगे कि आखिर जो पदार्थ है, पदार्थ की अवस्था में हम परिवर्तन किस प्रकार से हम कर सकते हैं। तो देखिए पहला एक प्रकार है कि हम उसके तापमान में हम बदलाव कर दें। यदि उसका जो टेम्परेचर है, तो इसके टेम्परेचर में हम बदलाव करके किसी पदार्थ की अवस्था को हम बदल सकते हैं। अब देखिए कैसे, यदि हम तापमान को हम ज़्यादा करेंगे, जैसे कोई ठोस है हमारे पास, तो ठोस का यदि हम तापमान ज़्यादा करेंगे तो पहले द्रव में चेंज होगा, फिर वो गैस में चेंज होगा। यानी कि उदाहरण के लिए ले लें कि अगर हम किसी सॉलिड चीज़ को ले लें, जैसे कि बर्फ़ हो गया, आइस हो गया, आइस को यदि हमने आइस का थोड़ा सा हमने तापमान बढ़ाया, तो वो पहले द्रव में चेंज हो जाएगी, फिर द्रव के बाद वो धीरे धीरे तापमान बढ़ता जाएगा, वो गैस में परिवर्तित हो जाएगी। यानी कि तापमान में बदलाव करके हम किसी पदार्थ की अवस्था को हम चेंज कर सकते हैं। उसी प्रकार दाब में बदलाव करके भी हम किसी पदार्थ की हम अवस्था को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि दाब मतलब हो गया कि प्रेशर। अब देखिए दाब बढ़ाने पे क्या होता है और दाब घटाने पे क्या होता है, ये देखेंगे हम। देखिए दाब बढ़ाने पे क्या होता है कि जो गैस होता है, गैस द्रव में चेंज होती है, फिर वो जैसे जैसे और हम द्रव का दाब बढ़ाएंगे तो ठोस में परिवर्तित हो जाएगी। तो इस प्रकार से दाब बढ़ाने पे गैस द्रव में चेंज हो जाती है। फिर इसी प्रकार जो दाब घटाने पे क्या प्रभाव पड़ेगा कि जो ठोस होगा वो द्रव में चेंज हो जाएगा। देखिए अब जब हम दाब बढ़ा रहे हैं तो दाब बढ़ाने से गैस में द्रव में चेंज हो रहा है, अब दाब घटाने से ठोस से द्रव में फिर गैस में चेंज हो रहा है। उदाहरण के लिए हम ले लेते हैं कि जो घर में सिलेंडर होते हैं, तो सिलेंडर के अंदर जो गैस भरी जाती है, तो वो पहले तो गैस के फॉर्म में वो मिलती है, लेकिन जब उसका हम दाब बढ़ा देते हैं, यानी कि उसका जो प्रेशर है, प्रेशर को हम बढ़ा देते हैं, तो द्रव अवस्था में वहाँ पे तब्दील हो जाती है, मतलब कि चेंज हो जाती है। तो इस प्रकार की जो पदार्थ की अवस्था हो, अब क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जा सकता है कि जो पदार्थ की अवस्था है, पदार्थ की अवस्था में कैसे हम उसकी जो अवस्था में हम परिवर्तन कर सकते हैं। तो आंसर हम लिख सकते हैं कि उसके तापमान में बदलाव करके या दाब में बदलाव करके हम उसके तापमान को हम बदल सकते हैं। और अब हम देखेंगे कि तापमान परिवर्तन के क्या प्रभाव पड़ते हैं। यानी कि हम जो अभी हमने देखा था कि हम दाब के माध्यम से और तापमान के माध्यम से हम किसी जो पदार्थ है उसकी अवस्था को हम चेंज कर सकते हैं। तो अब हम देखेंगे कि तापमान के आखिर क्या प्रभाव उस वस्तु पे पड़ेंगे। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पे एक चीज़ आती है कि गलनांक बिंदु बोलते हैं हम जिसे। तो गलनांक बिंदु का मतलब है कि जिस बिंदु पे या जिस ताप पे वो कोई वस्तु पिघलनी शुरू हो जाती है। तो इसकी परिभाषा देखें, किसी ठोस का वह तापमान जिस पर वह अपनी अवस्था से पिघलकर तरल अवस्था में आ जाता है। यानी कि वो पहले ठोस अवस्था में होगा, अब उसे थोड़ा सा हमने तापमान दिया या हीट दी, उसके कारण वो क्या हुआ कि मेल्ट हो गया, पिघल गया, उसके कारण वो एक द्रव अवस्था में आ गया, तरल अवस्था में आ गया। तो उसे हम बोलते हैं कि ये पदार्थ का गलनांक बिंदु है। उदाहरण के लिए हमने जैसे ले ली बर्फ़, ले ली बर्फ़ को हमने फ्रिज से निकाला, तो वो क्या होता है कि जैसे ही वो नॉर्मल टेम्परेचर में बाहर आता है तो वो बिल्कुल वहाँ पे गलना शुरू हो जाता है। तो ये उसका गलना बिंदु होता है कि जिस ताप पे वो गलना शुरू हो गया। अब एक अगली चीज़ आती है हमारे पास, संगलन की अ, प्रसुप्त उष्मा। यानी कि अब देखिए, अब इसका मतलब क्या है कि जो वायुमंडलीय दाब होगा, 1 kg ठोस यानी कि 1 किलोग्राम कोई ठोस है हमारे पास, तो उसके गलनांक पे, सॉरी ये गन्ना हो गया यहाँ पे, लेकिन ये गलनांक था। तो जो उसके गलनांक पर जो द्रव में बदलने के लिए उसे जितनी उष्मा की आवश्यकता होती है, तो उसे संलग्न की प्रसुप्त उष्मा कहते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो गया है, सॉरी, मैं माफ़ी चाहता हूँ उसके लिए। लेकिन जो उसके जो गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए उसे जितनी उष्मा की आवश्यकता होती है, वो उसका संलग्न प्रसुप्त उष्मा कहलाती है।
अब नेक्स्ट जो हमारा बिंदु आता है वो आता है कि क्वथनांक बिंदु, यानी कि जिस ताप पे वो उबलेगा, यानी कि बॉइलिंग पॉइंट इसे इंग्लिश में बोलते हैं। अब देखिए, वायुमंडलीय दाब पर वह तापमान जिस पर द्रव उबलने लगे उसे इसका क्वथनांक कहते हैं। यानी कि कोई हमने किसी चीज को गर्म किया, गर्म करने के लिए रखा, वायुमंडलीय दाब पे जो दाब होना चाहिए, वायुमंडलीय दाब होना चाहिए, उस पे जब कोई द्रव उबलना कर दे तो उसे इसका क्वथनांक कहते हैं। अब जल का जो क्वथनांक होता है वो होता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जल का क्वथनांक कितना होता है, तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड इसका क्वथनांक होता है। अब यदि हम इसको केल्विन में बदलाएं, अब प्रश्न ऐसे भी पूछे जा सकते हैं कि सेंटीग्रेड को केल्विन में कैसे बदला जाता है। तो सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलने के लिए उसमें जो हमें सेंटीग्रेड दिया है उसमें हम 273 को ऐड कर देते हैं, 273 को हम उसमें जोड़ देते हैं। तो इस प्रकार से 373 केल्विन 100 डिग्री सेल्सियस, तो 373 केल्विन है। और यदि एक प्रश्न देखें हम कि 125 डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलो, तो उसको बदलने के लिए हम क्या करेंगे कि 273 में हम 125 को हम प्लस कर देंगे, तो 398 केल्विन हमारा आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार एक प्रश्न है, ये तो था कि सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलो। अब इस प्रकार से भी प्रश्न आ सकता है कि हमें दिया होगा कि केल्विन के रूप में दिया होगा और उस केल्विन को हमने सेल्सियस में बदलना है। तो सेल्सियस में बदलने के लिए हम क्या करेंगे कि ऊपर तो जब हम सेंटीग्रेड को केल्विन में बदल रहे थे तो उसमें हम ऐड कर रहे थे। अब हम देखेंगे कि केल्विन को सेंटीग्रेड में हम बदल रहे हैं, तो हम उसमें से माइनस कर देंगे किसको, 273 को। तो हम 375 केल्विन दे रखा था और 375 में से हम 273 को घटा देंगे, माइनस कर देंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा 102 डिग्री सेंटीग्रेड। और अगला आता है हमारा कि ऊर्ध्वपातन। एक हमने पढ़ा कि जो गलनांक बिंदु था, गलनांक मतलब कि जब कोई जो ठोस है वो गलना शुरू कर दे, और उसके बाद हमने देखा कि क्वथनांक जहाँ पे वो उबलना शुरू कर दे, बॉयल होना शुरू कर दे। और इसमें हम देख रहे हैं कि ऊर्ध्वपातन, आखिर ऊर्ध्वपातन क्या होता है। देखिए, अब वहाँ पे क्या हो रहा था कि ये ठोस पहले द्रव में आ रहा था, फिर जो उसका बॉइलिंग पॉइंट था वो गैस में बदल रहा था। लेकिन जो ऊर्ध्वपातन होता है वो पदार्थ द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे गैस में परिवर्तित हो जाता है। यानी कि जो वो पदार्थ होगा वो ठोस से डायरेक्ट गैस में परिवर्तित हो जाएगा, वो लिक्विड फॉर्म में नहीं आएगा। तो जैसे कि उदाहरण के लिए देखें, यदि हम जो कपूर होता है, कपूर को हम जलाते हैं तो वो क्या होता है कि डायरेक्ट पहले तो सॉलिड था, कठोर अवस्था में था कपूर, अब वो क्या होता है कि लिक्विड फॉर्म में नहीं आता है, गलता नहीं, वो डायरेक्ट वहाँ से गैसीय अवस्था में वो हो जाता है, उड़ जाता है। और उसके बाद हम देखते हैं निक्षेपण। देखिए, गैस से ठोस बनने की प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं। अब यहाँ पे हमने ऊर्ध्वपातन देखा हमने कि ठोस से गैस में परिवर्तित हो रहा था। अब जो निक्षेपण है ये ठीक इसका उल्टा होता है, यानी कि गैस से ये सीधा ठोस में परिवर्तित होता है, तो इस प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं। तो प्रश्न यहाँ से पूछा जा सकता है कि निक्षेपण किसे कहते हैं, निक्षेपण किसे कहते हैं, और या ऊर्ध्वपातन किसे कहते हैं, या ऊर्ध्वपातन का उदाहरण क्या है। तो इस प्रकार के यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कॉन्सेप्ट्स ये आपके सामने है, और यहाँ से क्वेश्चन जिस प्रकार के पूछे जाएंगे हम उसके आंसर को हम इजीली हम फाइंड कर सकते हैं, आंसर दे सकते हैं हम। अभी तक हमने देखा कि तापमान का क्या प्रभाव पड़ रहा था, क्वथनांक बिंदु था, गलनांक बिंदु था, ऊर्ध्वपातन था। तो अब हम देखते हैं कि जो दाब का क्या प्रभाव पड़ेगा। यदि दाब के कारण हम किसी जो पदार्थ है उसकी अवस्था में परिवर्तन आ रहा है, तो वो क्या परिवर्तन आएगा, उसमें दाब परिवर्तन के प्रभाव क्या आएंगे। देखिए, यदि तापमान घटाने पर सिलेंडर में गैस लेकर उसे संपीड़ित करें, सॉरी ये यहाँ पर भी गलती हो गई है, ये संपीड़ित करें तो कणों के बीच की दूरी कम हो जाएगी और गैस जो होगा वो द्रव में बदल जाएगा। अब देखिए, हमने क्या किया था कि इससे पहले मैंने उदाहरण दिया था कि तापमान को घटा दें और दाब को बढ़ा दें, तो उससे क्या होता है कि कणों के बीच की दूरी कम हो जाएगी और जो गैस होगी वो द्रव में बदल जाएगी। अब दाब के बढ़ने से क्या होता है कि जो पार्टिकल्स होते हैं, जो कण होते हैं, वो नज़दीक आ जाएंगे।
जिसके कारण कि सिलेंडर में आसानी से वो कंप्रेस हो जाएंगे और वो द्रव में चेंज हो जाता है। अब दाब घटने से कण दूर जाते हैं। देखिए ये इसका उल्टा है। अब हमने बोला पहले कि जो दाब है, दाब के बढ़ने से जो वहाँ के जो कण है, पार्टिकल्स हैं, वो नज़दीक आ रहे हैं, आपस में चिपक रहे हैं वो। और यदि हम दाब को घटा रहे हैं तो दाब घटाने से क्या हो रहा है कि कण एक दूसरे से बहुत दूर दूर जा रहे हैं। तो ये था दाब परिवर्तन के क्या प्रभाव इसमें पड़ रहे हैं। देखिए एक चीज़ हम देखते हैं इसमें कि हम शुष्क बर्फ जिसे बोलते हैं ड्राई आइस, तो एक क्वेश्चन आ सकता है कि ड्राई आइस किसे कहते हैं। तो जो ठोस CO2 होता है, जो सॉलिड के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड होती है, उसे क्या कहते हैं कि शुष्क बर्फ कहते हैं। उसे ठोस बर्फ, शुष्क बर्फ कहते हैं, उसे ड्राई आइस कहते हैं। अब देखिए यदि इसे उच्च दाब पर संग्रहित किया जाता है, यदि इसे रखना है तो हाई प्रेशर पे इसको संग्रहित किया जाता है। अब यदि हम वायुमंडलीय जो दाब है उसे एक एटीएम करें, एटीएम के एटमोस्फियर करें, तो जो CO2 होता है वो द्रव अवस्था में आए बिना सीधा गैस में परिवर्तित हो जाता है। इसी कारण इसे शुष्क बर्फ भी कहते हैं। अब जो एटमोस्फियर है यानी कि एटीएम, वो गैस के दाब में मापन की इकाई होती है, मापन का एक मात्रक होता है। अब देखिए जो दाब का SI मात्रक है, एक प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि दाब का मात्रक क्या होता है। तो दाब का मात्रक होता है पास्कल। और जो एक एटमॉस्फेयर है जिसमें कि हम CO2 को रख रहे थे, तो एक एटमॉस्फेयर का जो हमारे पास मान होगा वो क्या होगा, 1.01 इंटू 10⁵ पास्कल। सॉरी, ये यहाँ पे नहीं था, ये 10⁵ था। 10⁵ पास्कल एक एटीएम की वैल्यू हो गई। समुद्र की सतह पर वायुमंडलीय दाब एक एटीएम होता है। अब देखिए यदि हम समुद्र की सतह पे जाएं तो वहाँ पे हमें जो दाब मिलता है वो एक एटीएम होता है, जिसे हम सामान्य ताप कहते हैं। अब हम देखते हैं वाष्पीकरण, कि वाष्पीकरण आखिर क्या होता है। देखिए वाष्पीकरण एक सतह पर होने वाली घटना है। अब देखिए वाष्पीकरण हो रहा है, वाष्पीकरण का मतलब कि जैसे हम आमतौर पे गर्मियों में देखते हैं कि वाष्प बन के उड़ती है, जैसे हमने पानी डाला और कुछ देर बाद वो उड़ जाता है, तो उसे कहते हैं हम वाष्पीकरण। अब देखिए जो वाष्पीकरण है वो एक सतह पर होने वाली घटना है, जिसमें द्रव पदार्थों में सतह के कारण क्वथनांक के नीचे किसी भी तापमान पर वाष्प में बदलने लगते हैं। अब इसमें क्या होता है कि कोई भी, अभी जैसे मैंने बताया कि कोई भी हमने लिक्विड किसी सतह पे रखा, तो थोड़ी देर बाद क्या होता है कि जल्दी से वो वाष्प बन जाता है। जैसे हम आमतौर पे देखते हैं कि जो वाष्पीकरण होता है, तो वाष्पीकरण गर्मियों में ज़्यादा हमें देखने को मिलता है, क्योंकि उस टाइम पे तापमान ज़्यादा रहता है। अब देखिए कि जो वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हो सकते हैं। देखिए प्रश्न यहाँ से भी पूछा जा सकता है कि वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कौन कौन से कारक हैं। तो एक तो आ गया कि सतह का क्षेत्रफल। देखिए क्षेत्रफल यदि कोई है, तो देखिए जितना, जैसे ये एक क्षेत्रफल है, तो इसमें यदि हम कोई लिक्विड की बूंदें डालें तो ये जल्दी से वाष्पीकृत हो जाएंगी। इसकी तुलना में यदि इतना सा हमारे पास क्षेत्रफल है, तो यहाँ पे जो लिक्विड है, इतना ही लिक्विड हम, जो जितना लिक्विड हमने इस सतह में डाला था उतना लिक्विड हम यहाँ पे डालेंगे, तो जो ये जिसकी सतह सबसे ज़्यादा होगी, चौड़ी होगी, उसका जो लिक्विड होगा वो जल्दी से वाष्पीकृत हो जाएगा और इसका कम जल्दी वाष्पीकृत होगा। और दूसरा जो प्रभावित करने वाला कारक है वो तापमान है। ये देखिए जैसे तापमान ज़्यादा होगा, तो ज़्यादा तापमान होने के कारण वहाँ पे ज़्यादा वाष्पीकरण होगा, उतनी जल्दी ही वहाँ पे वाष्प बनेगी। तो और तापमान कम होगा तो लेट में वाष्प बनेगी। अब देखिए जैसे गर्मियाँ हैं। अब गर्मियों में क्या होता है कि कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, क्योंकि तापमान गर्मियों में ज़्यादा होता है। इस कारण से वाष्प जल्दी बनती है और कपड़े जल्दी सूखते हैं तापमान के कारण। तो वाष्पीकरण ज़्यादा होता है तापमान के कारण। देखिए आर्द्रता देखें, यदि आर्द्रता कम होती है तो जो वाष्पीकरण होता है वो कम होता है, और जो आर्द्रता ज़्यादा होती है तो वाष्पीकरण ज़्यादा होता है। और इस टाइप से हवा की गति, चौथा कारण है हवा की गति। अब देखिए कोई हवा की गति किस प्रकार से उसको प्रभावित कर रही है।
तो हवा की गति, जैसे हवा तेज चलती है तो जो वाष्पीकरण होता है वो ज़्यादा होता है। जैसे कपड़े हो गए, कपड़े को बाहर सुखाने के लिए डाल देते हैं, तो यदि हवा तेज गति से हो रही है तो कपड़े जल्दी सूखते हैं, क्योंकि उससे क्या होता है कि वाष्पीकरण जल्दी होता है। और यदि हवा कम हो तो वाष्पीकरण कम होता है। तो ये तो थे इसको प्रभावित करने वाले कारक। और एक चीज़ हम देखते हैं कि वाष्पीकरण से शीतलता। अब देखिए, कोई वाष्पीकरण से शीतलता किस प्रकार मिलती है। देखिए, वाष्पीकरण होता है तो वाष्पीकरण प्रक्रिया के दौरान द्रव के कण अपने आसपास के वातावरण से ऊर्जा अवशोषित कर लेते हैं। वातावरण से ऊर्जा की हानि होती है और वातावरण शीतल हो जाता है। उदाहरण के रूप में ले लीजिए कि एक प्रश्न है कि जब गर्मियों में हम देखते हैं कि जो मिट्टी के मटके होते हैं या घड़े होते हैं, उसमें हमें अधिक ठंडा जल मिलता है अपेक्षाकृत जो सामान्य जल होता है, क्योंकि वहाँ पे उस जल का वाष्पीकरण होता है। और वाष्पीकरण से क्या होता है कि वहाँ से वो जल शीतल हो जाता है। देखिए, जो गर्मियों में मिट्टी के बर्तन होते हैं तो वो अंदर से तो उसमें लिक्विड होता है, अब जब बाहर आते हैं तो उसका वाष्पन होता है। वाष्पन के दौरान जो घड़ा होता है वो अपने आसपास से थोड़ा ऊर्जा को अवशोषित करता है और इसके कारण वहाँ का जल शीतल हो जाता है। तो इसके कारण गर्मियों में जो मटके का जल रहता है वो शीतल रहता है, ठंडा रहता है। तो ये थे हमारे यूनिट 2 के कुछ कॉन्सेप्ट्स थे, बेसिक से कॉन्सेप्ट्स थे। इसके बेस पे यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो यदि आपको थोड़ा अगर ये अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक ज़रूर कर देना। अगर कुछ मैं आपको लगा होगा कि कुछ यहाँ पे कमी रह गई है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना, ताकि मैं उसको सुधार सकूँ और अच्छा मैं वीडियो बना सकूँ। ये मैंने पहला वीडियो बनाया था और ये एनसीईआरटी पे बेस्ड था, और जो यूनिट 2 थी उसके कुछ कॉन्सेप्ट्स थे, मैटर, नेचर एंड बिहेवियर। तो इसको ज़रूर आप लाइक करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों इसको। तो थैंक यू, आपका धन्यवाद देखने के लिए।